हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू चौहान ब्रदर्स। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही छोटे छोटे टॉपिक जो कि आने वाले हरियाणा के सभी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि हरियाणा में चिड़ियाघर हैं, जैसे कि हरियाणा में प्रजनन केंद्र हैं और हरियाणा की राष्ट्रीय उद्यान। तो बहुत ही छोटे छोटे टॉपिक है और हरियाणा पुलिस के लिए जैसे भी जो भी एग्जाम होगा हरियाणा में उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए, हरियाणा में चिड़ियाघर। तो फ्रेंड्स, हरियाणा के अंदर कितने चिड़ियाघर हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है आगामी एग्जाम्स के लिए। तो हरियाणा में टोटल 3 चिड़ियाघर हैं। इसको कैसे याद करेंगे हम? इसको हम एक छोटे से सूत्र के माध्यम से भी इसको हम याद कर सकते हैं, जैसे BPR। इसको याद करना बेहद ही आसान है। BPR कोई भी याद रख सकता है इसको फ्रेंड्स। जैसे B से भिवानी, P से पीपली और R से रोहतक। तो हरियाणा के अंदर चिड़ियाघर कितने हैं? 3 है फ्रेंड्स। भिवानी, रोहतक, पीपली। पीपली पड़ता है KU के कुरुक्षेत्र के अंदर। अच्छा जी, आगे क्या है? हरियाणा में हिरण पार्क। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों। हरियाणा में हिरण पार्क कहाँ पर है? इसको हम याद कर सकते हैं, जैसे हिसार और रोहतक। इसको हम भूल सकते हैं, याद नहीं रहेगा, लेकिन इसको एक छोटे से सिस्टम के माध्यम से अगर हम याद करेंगे तो इसको कभी हम नहीं भूल सकते दोस्तों। ठीक है, देखिए हिरण को हिंदी में लिख सकते हैं हम HIRAN। जैसे आजकल व्हाट्सएप पे जो चैटिंग होती है तो इसको हम वहाँ पे हिंदी को इंग्लिश के रूप में लिखते हैं डायरेक्ट। जैसे हिरण को लिखेंगे हम HIRAN, हिरण लिख सकते हैं ऐसे। तो H से होगा फ्रेंड्स हमारे पास हिसार और R से होगा रोहतक। तो इसको इस प्रकार हम याद रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं हरियाणा में पर्यावरण न्यायालय कितने हैं। तो हरियाणा में पर्यावरण न्यायालय की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने के लिए अगर कोई व्यक्ति जिम्मेदार होता है तो सरकार उस पर कार्रवाई कर सकती है, ताकि कोई पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचाए। इसलिए पर्यावरण न्यायालय की स्थापना की गई दोस्तों। तो हरियाणा के अंदर कितने हैं? हरियाणा में पर्यावरण न्यायालय 2 हैं। इसको हम याद रख सकते हैं छोटी सी बात से, HR। जैसे HR से होता है हरियाणा और यहाँ पर हमारे पास होगा HF। H से होगा हिसार और F से फरीदाबाद। अगर हम आपको इस प्रकार से इसको याद रखते हैं तो हम इसको कभी नहीं भूल सकते फ्रेंड्स। नेक्स्ट देखते हैं हरियाणा में प्रजनन केंद्र। तो हरियाणा में प्रजनन केंद्र कितने हैं फ्रेंड्स? हरियाणा में 6 प्रजनन केंद्र हैं। आइए देखते हैं विस्तार से। सबसे पहले पंचकुला के अंदर हैं, फिर कुरुक्षेत्र के अंदर हैं, फिर रेवाड़ी के अंदर है और भिवानी के अंदर भी प्रजनन केंद्र हैं दोस्तों। पंचकुला में कौन कौन से हैं? तीतर प्रजनन केंद्र, गिद्ध प्रजनन केंद्र और लाल जंगली मुर्गा प्रजनन केंद्र पंचकुला के अंदर हैं दोस्तों। देखिए, तीतर प्रजनन केंद्र मोरनी हिल्स। अगर यहाँ से क्वेश्चन आता तो इस प्रकार से आ सकता है कि तीतर प्रजनन केंद्र कहाँ है। वहाँ आपको हो सकता है कि पंचकुला ऑप्शन में ना मिले, तो मोरनी हिल्स अगर ऑप्शन में है तो यहाँ पर ही है तीतर प्रजनन केंद्र। और गिद्ध और लाल मुर्गा जो प्रजनन केंद्र है वो पिंजौर के अंदर दोनों ही हैं। पिंजौर फेमस है पिंजौर गार्डन के लिए। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं कुरुक्षेत्र में क्या है। कुरुक्षेत्र में मगरमच्छ प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? ये भोर सैदान के अंदर कुरुक्षेत्र के अंदर है मगरमच्छ प्रजनन केंद्र। इसको याद करना बेहद ही इजी है। देखिए फ्रेंड्स, कुरुक्षेत्र के अंदर महाभारत चली कितने? 18 दिन तो यहाँ पर महाभारत का युद्ध हुआ। तो लोगों ने मगर की तरह वहाँ पर आंसू बहाए। क्यों बहाए? क्योंकि बहुत से लोग मारे गए थे। तो इसको इस प्रकार हम याद रख सकते हैं कि मगर की तरह आंसू बहाए थे। तो मगरमच्छ प्रजनन केंद्र कुरुक्षेत्र में ही है। और लोग सुबह उठते ही, सुबह की भोर को ही युद्ध में चले जाते थे। तो कहाँ पर है ये? भोर सैदान के अंदर। इस प्रकार इसको याद रख सकते हैं। और काला हिरण प्रजनन केंद्र पीपली के अंदर ही है दोस्तों। पीपली में हमने आगे आपको पहले क्या बताया कि पीपली के अंदर हरियाणा में चिड़ियाघर भी स्थित है। टोटल कितने हरियाणा में? 3, भिवानी, रोहतक और पीपली में। और पीपली में काला हिरण प्रजनन केंद्र भी पीपली के अंदर है दोस्तों। और हरियाणा का राज्य के पशु कौन है? तो ये काला हिरण है दोस्तों, ये आप सब जानते ही होंगे। और रेवाड़ी में क्या है? मोर संरक्षण व चिंकारा प्रजनन केंद्र, ये रेवाड़ी के अंदर स्थित है दोस्तों। कहाँ पर? रेवाड़ी में। ये झाबुआ जगह पर रेवाड़ी के अंदर स्थित है। और भिवानी में सिर्फ चिंकारा प्रजनन केंद्र कैरू के अंदर स्थित है। तो दोस्तों, ये हमने देखा कि हरियाणा में प्रजनन केंद्र कहाँ है और कैसे इनको याद किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं कि हरियाणा में राष्ट्रीय उद्यान। तो फ्रेंड्स, हरियाणा में राष्ट्रीय उद्यान केवल 2 हैं।
कितने हैं टोटल हरियाणा के अंदर राष्ट्रीय उद्यान? सिर्फ 2 राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा के अंदर पाए जाते हैं दोस्तों। तो देखिए कौन कौन से आए देखते हैं। पहले नंबर पर हमारे पास है सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान और इसके बाद हमारे पास है कलेसर राष्ट्रीय उद्यान। तो सिर्फ 2 हैं, आइए जानते हैं सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। राष्ट्रीय उद्यान कब बना ये? 1989 में 1989 के अंदर गुड़गांव के अंदर स्थित है ये राष्ट्रीय उद्यान बना। पहले क्या था दोस्तों? ये पहले सिर्फ पक्षी विहार था, सुल्तानपुर पक्षी विहार के नाम से इसको 1989 से पहले जाना जाता था। ये पक्षी विहार कब बना? ये इंदिरा गांधी के टाइम पे पक्षी विहार इसको बनाया गया था दोस्तों। पक्षी विहार बनाने में किसका महत्वपूर्ण योगदान रहा इसके अंदर? तो पक्षी विहार बनाने में सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान जब पहले पक्षी विहार था तो इसकी स्थापना में सबसे बड़ा योगदान किसका रहा? डॉक्टर सलीम अली का इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा योगदान रहा दोस्तों। जो डॉक्टर सलीम अली थे वो पक्षियों से बहुत प्यार करते थे और उनके बारे में जानने की जिज्ञासा उनकी हमेशा बनी रहती थी दोस्तों। तो उसके बारे में उन्होंने स्टडी भी की। अच्छा जी, बर्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो बर्ड मैन ऑफ इंडिया डॉक्टर सलीम अली को ही कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने इनके बारे में बहुत ज़्यादा स्टडी की और इनके बारे में बहुत ही ज़्यादा इन्होंने जाना और इन्हीं के प्रयासों से हरियाणा के अंदर पहला पक्षी विहार, पहला राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना इंदिरा गांधी के टाइम में की गई थी दोस्तों। उस टाइम पे ये पक्षी विहार था। क्यों प्रसिद्ध है फ्रेंड्स सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान? तो साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है। अक्टूबर नवंबर के महीने में वहाँ जब बहुत ही ज़्यादा ठंड होती है तो यहाँ भी ठंड होती है दोस्तों। तो साइबेरिया से साइबेरियन सार्स उड़कर यहाँ पर गुड़गांव में आते हैं और कई महीनों तक यहाँ पर रहते हैं। तो इनको देखने के लिए बहुत से पर्यटक भी यहाँ पर दोस्तों आते हैं। तो गुड़गांव के लिए अगर हम इसे एक शान की बात कहें तो गलत नहीं होगा। तो गुड़गांव की शान इसको हम कह सकते हैं सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को, जिसके कारण गुड़गांव के अंदर बहुत ही ज़्यादा पर्यटक राष्ट्रीय उद्यान को देखने के लिए दोस्तों साइबेरियन सार्स को देखने के लिए अक्टूबर नवंबर के महीने में यहाँ पर आते हैं दोस्तों। देखिए जानते हैं दूसरे राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। तो दूसरा राष्ट्रीय उद्यान जो है हरियाणा के अंदर यह है लाल जंगली मुर्गा यहाँ पर पाया जाता है दोस्तों। इसका एरिया सबसे बड़ा है दोनों के अंदर, 11,570 एकड़ के अंदर यह फैला हुआ है दोस्तों। तो फ्रेंड्स कलेसर राष्ट्रीय उद्यान यमुनानगर के अंदर स्थित है। तो फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल चौहान ब्रदर्स को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, हैव ए स्वीट डे।